और भाई इतना सब करने के बाद भी अगर आपकी चैन आवाज़ कर रही है तो लास्ट ऑप्शन एक ही बचता है। और मैं 2-3 टिप्स आपको बता देता हूँ जिससे आपको अपनी चैन को मेंटेन रखना है। फर्स्ट ऑफ कैमरामैन थोड़ा पास से दिखाओ आगे। तो भाई देख लो चैन की हालत कुछ ऐसी है, पूरी गीली है। तो हे गाइस, वेलकम बैक टू दिस अनदर व्लॉग। भाई आज बात करने वाले हैं चैन स्पॉकेट के ऊपर, क्योंकि बहुत सारा केसेस ऐसे होते हैं ना, कमेंट आते हैं कि यार चैन स्पॉकेट से आवाज़ आ रही है, इसको कैसे सही करें, प्रॉब्लम है ये। तो देखो आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है क्या, कमेंट करके बताना। कि बहुत सा केसेस में ऐसा होता है कि गाड़ी सर्विस होके आती है, 100-150 किलोमीटर चलती है, उसके बाद चैन स्पॉकेट से नॉइज़ आने लगती है, सर की या कट की, जैसा भी अजीब सा साउंड आता है। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलो पहले कहीं सेफ जगह पर रुकते हैं और वहाँ से स्टार्ट करते हैं। भाई मैं आ चुका हूँ अपने आउटर रिंग रोड के नीचे। यहाँ से थोड़ा सा शांति रहती है और थोड़ी छाया भी, क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा थी बाहर। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक पे। फर्स्ट ऑफ ऑल देखो यार, जितनी भी बाइक में ना ओपन चैन आ रही है, जिनमें चैन कवर नहीं होता है, उनमें वो चैनें जाती हैं बहुत जल्दी सूख, और उसमें से आवाज़ आना लाजमी है भाई, उसमें से साउंड आता ही आता है। तो भाई डिपेंड करता है आप कितनी केयर करते हो, कितनी नॉइज़ उसकी कम कर सकते हो अपने आप। तो सबसे पहले मैं आपको अपनी बाइक की चैन दिखा देता हूँ कि मैं कितनी ज़्यादा मतलब ल्यूब करके रखा हुआ हूँ, तब नॉइज़ नहीं आती है। कैमरामैन थोड़ा पास से दिखाओ आगे। तो भाई देख लो चैन की हालत कुछ ऐसी है, पूरी गीली है। और इसमें टोटल चैन स्प्रे डाल रखा है, कोई ग्रीस या जो जला हुआ तेल आता है इंजन का ऑयल, कुछ नहीं डाल रखा है, सिर्फ चैन स्प्रे डाला है। और ऐसी चैन की कंडीशन है अभी, तो इसमें से 1% भी आवाज़ नहीं आ रही है। और मैं 2-3 टिप्स आपको बता देता हूँ जिससे आपको अपनी चैन को मेंटेन रखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक चैन स्प्रे खरीद लो कोई अच्छी सी ब्रांड का, जिसको आपको अपनी बाइक पे ना 300 से 400 किलोमीटर चला के, 400 भी नहीं 300 किलोमीटर चला के आपको चैन लूप कर देना है। क्योंकि जिससे चैन सूखेगी, जो वो ज़्यादा से ज़्यादा सॉफ्टनेस बनी रहेगी उसमें चैन स्प्रे जब डालोगे आप, तो अच्छे से टाइप कर पाएगी फ्रंट वाले स्पॉकेट से। क्योंकि बैक स्पॉकेट में तो चलो ठीक है, लेकिन फ्रंट वाला स्पॉकेट सूखने के बाद बहुत ज़्यादा नॉइज़ करता है, और मेन नॉइज़ जो है फ्रंट स्पॉकेट से ही आती है चैन से। जब भी आप अपनी बाइक को सर्विस कराने ले जाओ तो भाई यहाँ पे एक होता है स्पॉकेट, चैन स्पॉकेट, ठीक है, छोटा वाला गेयर टाइप का। तो उसको क्या करना है कि आपको ग्रीसिंग करवा के चैन लगवानी है इसमें, क्योंकि जो इसमें चूड़ियाँ बनी होती हैं वो आगे जब कनेक्ट होती है ना, तो थोड़ा वो ड्राइनेस बनाए रखता है जब तक आप दूसरी सर्विस कराते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको चैन स्प्रे तो मारना ही मारना है, लेकिन अगर ग्रीसिंग करवा के लगवाओगे तो ज़्यादा से सॉफ्टनेस बनी रहेगी, उसमें गीलापन हमेशा रहेगा। और भाई इतना सब करने के बाद भी अगर आपकी चैन आवाज़ कर रही है तो लास्ट ऑप्शन एक ही बचता है कि चैन की सेटिंग और चैन कैसे मैच करानी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। पास में थोड़ा, यहाँ पे छोटी छोटी चूड़ियाँ दिख रही होंगी आपको, ये जो बोल्ट लगा हुआ है इसके बगल में 1 2 3 4 5 ये चूड़ियाँ जो दिख रही हैं, अगर आप जब भी चैन को मिलवाएं तो 5 इधर भी होना चाहिए और 5 उस साइड भी होना चाहिए, जो उस साइड नट बोल्ट लगा है। अगर एक भी इधर उधर होता है तो क्या होता है ना कि चैन का डिसबैलेंस होता है, उससे भी चैन की आवाज़ आती है। इतना सब करने के बाद भी अगर आपकी भाई फिट नहीं हो रही, चैन से नॉइज़ कम नहीं हो रही है, तो भाई सीधे सीधे आपको चैन स्पॉकेट दिखवाना है सर्विस सेंटर ले जाके, फ्रंट वाला, क्योंकि फ्रंट वाला ज़्यादा जल्दी कट जाता है, वो प्रॉब्लम वहीं से आती है। और भाई देखो एक और पॉइंट है यार, अपने इंडियन मार्केट में क्या है ना कि बंदा जो गाड़ी खरीद लेता है, कोई भी मतलब छोटी गाड़ियों की बात बता रहा हूँ, कि अगर गाड़ी खरीद लेता है वो क्या करता है, एक सर्विस कराता है, वो तब तक चैन को घिसता रहता है जब तक वो दूसरी सर्विस पे जाती नहीं है। उनके अंदर ऐसा माइंडसेट होता है कि भाई सर्विस पे जाएगी रिपेयर हो जाएगी। ऐसा नहीं होता है दोस्त, अगर आप अपने हाथ से गाड़ी की केयर खुद से नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा। भाई इस वीडियो में इतना ही कुछ था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर लें सब्सक्राइब। तब तक के लिए लव यू, टेक केयर, मिलते हैं एक और वीडियो में।